जय श्री राम दोस्तों। ये मेरी कुछ वीडियो हैं गोवा बीच की। मैं गोवा घूमने गया हुआ था तो सोचा कि कुछ वीडियो ड्रोन से बनाई जाए। मेरे पास DJI का मैविक मिनी 2 है और गोवा घूमने गया था। काफ़ी इच्छा थी घूमने की, बहुत दिनों से सोच रहा था गोवा घूमने जाए। बहुत प्लान करा, फिर आके फाइनली गोवा गया घूमने। गोवा में जाके देखा तो बागा बीच पर रस देख के मेरी हिम्मत नहीं हुई। फिर किसी ने बताया कि अंजुना बीच बहुत सही है, पीसफुल है। ये आप जो देख सकते हैं इस सेंटर में कोने पर है लेफ्ट में, ये मेरा हॉस्टल था जहाँ मैंने हॉस्टल लिया। आप मेरे हॉस्टल के आसपास की हरियाली देख सकते हैं। राइट, ये मंदिर देख सकते हैं, यहाँ मंदिर था, सामने चर्च थी। हरियाली क्या कहने हरियाली है, जहाँ तक निगाह जाएंगे पे हरियाली हरियाली। अंजुना बीच मुझे इस मामले में बहुत बेटर लगा, बहुत ज़्यादा बेटर। सबसे ज़्यादा हरियाली, सबसे ज़्यादा पीस, सबसे ज़्यादा मस्ती। बाकी मस्ती तो जहाँ आप चाहें वहाँ ढूंढ सकते हो, पर आप ग्रीनरी देख सकते हैं कि लाजवाब ग्रीनरी। ये जो फोटो देख रहे हैं ये जो है डैम से बाकी आप अंजुना बीच का पूरा आप व्यू देखिए। ये मेट्रो से व्यू है कि अंजुना बीच वाकई में स्काई से कैसे दिखता है, बस जबरदस्त दिखता है। प्लीज दोस्तों मेरे साथ इस चीज वीडियो को शेयर करें, लाइक करें और शेयर करें, बस ताकि मैं और जाके अच्छी अच्छी प्लेसेस पर जाकर और ज़्यादा